आखिर यह लड़का इस लड़की को जबरदस्ती इस गड्ढे में क्यों ढक रहा है। तब भी यह गुंडे यहाँ पर आकर इस लड़की के बारे में पूछते हैं, क्या तुमने किसी लड़की को इधर आते हुए देखा है। यह लड़का बोलता है, हमने किसी लड़की को नहीं देखा। तब भी उस लड़की की बहन आ जाती है और उस लड़की को खोजते हुए बहुत परेशानी होती है और इन सब से उस लड़की के बारे में पूछती है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर महादेव के सच्चे भक्त हों तो वीडियो को लाइक करे और चैनल को सब्सक्राइब करे और कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखे। यह लड़का गुंडों के सामने कुछ नहीं बताता है, लेकिन उसकी बहन हाथ एक चिट दे देता है जिसमें उसे लड़की के बारे में सब कुछ लिखा होता है।